ये एक पेयर है, बहुत अच्छी ब्रीड कर चुका है मेरे पास। पिछले सीज़न भी करी थी, अब की सीज़न भी करी थी इस पेयर ने ब्रीड। ये जो उस क्रीमिनो उस पे है ये मेल है, और जो ब्लू वाला है ब्लू फिशर में ये फीमेल है। ठीक है, एक ये पेयर है। पिछले सीज़न भी बहुत अच्छी ब्रीड करी थी, अब की भी 3 क्लच निकाल चुका है अब तक, अभी भी अंदर है।